मैं आपको बताऊंगा कि पोल्ट्री फार्म में हीटर कैसे लगाना है आपको। हीटर, इस हीटर को आप ऐसा एक चीज़ लेना है ऊपर रखने के लिए, इतने तक का आपको ले लेना है। कुछ भी एक चीज़ ले लेना है, उसके बाद इसके ऊपर ऐसे बैठा देना है। वो देखो इधर इतना दूर है, वो मिडिल में लगाना है आपको, पार्टीशन है और मिडिल में हीटर लगाना है और चालू कर देना है बस। उसको पॉलीथीन को ऐसे ढक देना है इधर से।